अरे वर्मा जी सुनो ना, फेस्टिवल्स का सीजन आ रहा है, घर की सफाई करानी है, किससे संपर्क करूं? राठौड़ साहब, लगता है आपने AMR क्लीनिंग सर्विसेज का नाम नहीं सुना है। ये सोफा, चेयर, कारपेट, मैट्रेस आदि की ड्राई क्लीनिंग और साथ ही पेस्ट कंट्रोल, टर्मिट, होम क्लीनिंग, वॉशरूम डीप क्लीनिंग और किचन डीप क्लीनिंग, प्लम्बरिंग आदि सबकी सर्विस बहुत ही जेन्युइन और अफोर्डेबल रेट में देते हैं। साथ ही इनके यहाँ ब्यूटी पार्लर की सर्विसेज भी मिल जाती हैं। इनकी सर्विस दिल्ली, गुड़गांव, नोएडा और फरीदाबाद में अवेलेबल है। तो अब देर न करें, आप आज ही स्क्रीन पे दिए नंबर पर कॉल करें या एड्रेस पर विजिट करें, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी।